Hello friends, welcome to my channel. Happy Valentine to all of you. आज हम वैलेंटाइन के लिए एक बहुत ही यमी और टेस्टी केक बनाएंगे जो हम मग में बनाएंगे। साथ ही इस केक को हम रेड वॉलेट केक की तरह ही बनाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं ये क्विक रेसिपी। यहाँ पर केक बनाने के लिए मैंने मैदा लिया है, शुगर पाउडर लिया है, थोड़ा सा सॉल्ट, बेकिंग सोडा, व्हाइट चॉकलेट चिप्स, साथ में बेकिंग पाउडर, विनेगर, बटर या ऑयल में से आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं, साथ ही कोको पाउडर और थोड़ा सा मिल्क इसमें लगेगा। साथ ही कलर के लिए मैं बीटरूट का जूस यूज़ करूँगी। यहाँ पर एक मग हम ले लेंगे। मैं वैलेंटाइन डे के लिए बना रही हूँ तो रेड मग यूज़ कर रही हूँ। यहाँ पर हमने जो मैदा लिया है, कोई भी स्पून जिससे भी आप नाप रहे हो, 4 स्पून मैंने ये मैदा लिया है। साथ ही इसका हाफ हम शुगर पाउडर लेंगे। तो यहाँ पर सेम स्पून से मैंने 2 स्पून लिया है शुगर पाउडर। साथ ही कोको पाउडर इसमें जाएगा। तो कोको पाउडर आप अपनी चॉइस से रख सकते हैं। अगर आप बहुत ही चॉकलेटी पसंद करते हैं तो आप ज़्यादा डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पर 1.5 स्पून के अराउंड डाला है इसमें, और काफ़ी सफिशिएंट है वो मग में बनाने के लिए। और अब इसमें पिंच ऑफ सॉल्ट हम ऐड कर लेंगे। साथ ही बेकिंग सोडा, ये भी पिंच है, और इसमें बेकिंग पाउडर जाएगा 1 टीस्पून, और इसे मिक्स कर लेंगे। और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि ये सारी चीजें एकसार हो जाएं। बेकिंग पाउडर, बेकिंग सोडा जो हमने डाला है वो पूरे मिक्सचर में फैल जाए। तो इसे काफी देर तक अच्छे से चलाते हुए मिक्स करेंगे। और ये देखिए लाइट कलर का मिक्सचर रेडी हो गया है। और अब हम इसमें ऑयल डालेंगे। तो सेम स्पून से ही हम ऑयल को मेजर कर रहे हैं। यहाँ पे 3 स्पून मैंने ऑयल डाला है। साथ ही इसमें मिल्क जाएगा। तो सेम स्पून से ही मिल्क नापा है, ये 2 स्पून मैंने मिल्क इसमें डाला है। और अब ये सारी चीजों को हम मिक्स कर लेंगे। और आप देखेंगे अभी ये काफी थिक है। तो इसमें जो हमने बीटरूट का जूस लिया है वो हम थोड़ा थोड़ा करके ऐड करेंगे। आप एक साथ ऐड नहीं करें, जितने इसमें रिक्वायरमेंट लगे उस हिसाब से आप इसमें डाल सकते हैं। मेरा इसमें 4 स्पून के अराउंड लग जाएगा, तो उतना ही मैंने मिक्सचर लिया है। आप उसे धीरे धीरे डालें और चेक करते हुए मिक्स करें। और ये देखिए ऊपर से काफी सही हो गया, लेकिन नीचे इसमें अभी सूखा पाउडर बचा है। तो हम एक फोर्क की हेल्प से इसे मिक्स करेंगे। फोर्क से इजी हो जाता है इसे मिक्स करना, और ये इजीली स्मूथ हो जाता है। तो हम थोड़ा थोड़ा करके ये बीटरूट का जूस में डालेंगे। और बीटरूट से इसमें बहुत ही अच्छा रेड सा कलर आता है। ये आप देख रहे हैं काफी डार्क डीप रेड कलर आ गया है इसमें। और अब इसे अच्छे से चला लेंगे इसी तरह। और बाकी का बीटरूट का जूस जो है वो भी इसमें ऐड कर देंगे, क्योंकि अभी भी ये थिक है। तो टोटल इसमें 4 स्पून मेरे गया है, ये जिस स्पून से मैंने मेजर किया था। और अब इसमें लम्स नहीं है, पर हम इसे थोड़ा सा और स्मूथ करेंगे मिक्स करते हुए। और जितना ज़्यादा आप इसे मिक्स करेंगे उतना एयरी ये होगा और उतना ही फ्लफी आपका केक बनेगा। तो आप ये मिक्सिंग का जो प्रोसेस है उससे बड़े ध्यान से करें और अच्छे से मिक्स करें, ताकि नीचे कोई ड्राई पाउडर नहीं रह जाए। ये देखिए काफ़ी स्मूथ सा ये बैटर रेडी हो गया है हमारा। लास्ट जो स्टेप है उसमें है विनेगर। तो विनेगर हम सेम स्पून से 1 स्पून में डालेंगे। और अब इसको मिक्स करेंगे ताकि अच्छे से जो मिक्सचर है उसके साथ रिएक्ट करे और ये फ्लफी सा मिक्सचर हो जाए। तो इसे अच्छे से चला लेंगे। और ये देखिए और भी स्मूथ इसके डालने से हो गया मिक्सचर, और थोड़ा सा फ्लफी भी हो गया है। हमने थोड़े से चोको चिप्स लिए हैं व्हाइट कलर के, तो ये हम इसमें डाल देंगे, व्हाइट चॉकलेट चोको चिप्स। इससे ये और भी रिच हो जाएगा। और अब ये बैटर हमारा रेडी है। तो इसकी साइड्स में जो चॉकलेट लगी है उसे हम एक टिश्यू पेपर से साफ कर लेंगे, ताकि ये थोड़ा सा क्लीन हो जाए, क्योंकि हम इसी में इसे बेक कर रहे हैं। और अब इसे माइक्रोवेव में रख के हम माइक्रोवेव हाई पर इसे 3 मिनट्स के लिए रखेंगे। और 3 मिनट में हमारा केक बिल्कुल रेडी हो जाएगा। और ये देखिए काफी फ्लफी और अच्छा केक रेडी हुआ है। काफी अच्छा इसमें स्पॉन्ज आया है, ये आप देख सकते हैं। इसे मैं शुगर पाउडर ऊपर से डस्ट कर रही हूँ। आप ऐसे भी इसे सर्व कर सकते हैं,
या अगर वैलेंटाइन के लिए आप कुछ और क्रिएटिविटी दिखाना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं। आप इसे स्ट्रॉबेरी के साथ डेकोरेट कर सकते हैं। मेरे पास लिटिल हार्ट बिस्किट है तो मैं उनसे डेकोरेट कर रही हूँ। ये देखिए, इस तरह हमारा ये मग केक रेडी है। बीच में मैंने थोड़ी सी जैम डाल दिया है और थोड़ा सा शुगर पाउडर स्प्रिंकल किया है। तो ये यमी सा 3 मिनट में हमारा मग केक रेडी हो गया है और काफ़ी डिलीशियस है। ये छोटी छोटी सेलिब्रेशन में ये छोटे छोटे मग केक बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो आप भी ये रेसिपी ट्राई कीजिए और अपना फीडबैक मेरे साथ शेयर कीजिए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। मिलती हूँ एक नेक्स्ट मग रेसिपी में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।